बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम इन कोर्स कंपाइलर कंस्ट्रक्शन। एंड टुडे वी विल डिस्कस द लेक्चर नंबर 11 एंड द टॉपिक इज लेक्सिकल एनालाइजर जनरेटर। एंड स्पेशली वी विल डिस्कस द लेक्स टूल और सिंपली द लेक्सर। द मेन टॉपिक्स दैट वी विल डिस्कस इन दिस लेक्चर आर द लेक्सिकल एनालाइजर जनरेटर डिजाइन। सो व्हाट इज द बेसिक डिजाइन? Simply from regular expression to convert into non-deterministic finite automata, and then convert non-deterministic finite automata into the DFA. So we will discuss about it in detail in this lecture. Further, lex, flex, yak, these topics will be discussed in depth. And further, the lexical analyzer creation with lex, structure of lex programs, how to write the lexer programs, and what are basically the elements, basic parts of your lexer programs, and further the predefined variables and functions that are related to lexer programs. So all these topics are will be discussed here in this lecture number 11 of this compiler series. And simply the lexer tool is the main topic that will be discussed here. You can see here ke kuch previous mein lecture number 9 aur lecture number 10 ke andar jo humne discussions ki thi usme aapne dekha ki kis tarah se humne lexical analysis ko from every perspectives isko dekha aur further iska interaction humne check kiya tha parsing ke sath. So in compilation process, the first phase of compilation is the lexical analysis. So lexical analysis ke bare mein hum study kar rahe hain, jo ki lecture number 9 aur 10 mein bhi humne discuss kiya tha, aur aaj hum usi ki continuation jo hai usko karna cha rahe hain. To lecture number 9 ke andar basic concepts related to lexical analysis humne dekhe the, और लेक्चर नंबर 10 के अंदर हमने स्पेशली ट्रांजिशन डायग्राम्स को इम्प्लीमेंट करके कोडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से इन कंसेप्ट्स को कंफर्म किया था. सो नाउ वी आर इन पोजीशन टू डिस्कस द डिजाइन ऑफ ए लेक्सिकल एनालाइजर. एंड द बेसिक डिजाइन कंसिस्ट्स ऑफ टू स्टेप्स, टू स्टेजेस. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव द रेगुलर एक्सप्रेशंस एंड वी कन्वर्ट दीज रेगुलर एक्सप्रेशंस इनटू एनएफए. And further, these NFAs are converted into the DFAs. इस पे बात होती रहेगी, इस पे नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर भी बात होगी. अब हम इसमें इन डिटेल तो बात नहीं कर सकेंगे कि रेगुलर एक्सप्रेशन से NFA की कन्वर्जन और NFA से DFA कन्वर्जन कैसे पॉसिबल है, लेकिन हम यहाँ पे जो आइडिया लेंगे वो ये देखेंगे कि लेक्सिकल एनालाइजर बेसिकली जो है हम उसमें किस तरह से प्रोग्राम को राइट कर सकते हैं लेक्सर टूल की हेल्प से, लेक्सर लैंग्वेज को यूज, लेक्स लैंग्वेज को यूज करते हुए लेक्स टूल की मदद से हम जो है वो इसके प्रोग्राम राइट कर सकते हैं. सो हम यहाँ पे अपना आइडिया जो है वो उसको थोड़ा सा देखेंगे और नेक्स्ट आने वाले लेक्चर्स के अंदर उसको फिर जो है वो उसकी कन्वर्जन फर्दर, जिस तरह रेगुलर एक्सप्रेशन की एनएफए और एनएफए की डीएफए में यहाँ बताई गई है, हम इसको भी इन डिटेल में देखेंगे. फर्दर जो रिमेनिंग टॉपिक्स आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं, सबसेट कंस्ट्रक्शन एल्गोरिदम की बात करें या अदर टॉपिक्स की बात करें, तो इनशाला इसको हम अपने नेक्स्ट अपकमिंग लेक्चर्स के अंदर जो है वो उसको देखेंगे. सो फ्रॉम वर्किंग पॉइंट ऑफ व्यू, लेक्सिकल एनालाइजर इज द फर्स्ट फेज ऑफ कंपाइलेशन. Compilation consists of six different steps and lexical analysis is the first one. So basic role of lexical analyzer is just to get the source code or line of code, and after processing it produces some type of tokens. You can see in front of you we have the expression as y is equal to 31 plus 28 multiplied by x. We are giving this type of expression into lexical analyzer, and the lexical analyzer produces some type of tokens as you can see in front of you. So we have y and it represented as the identifier. This is equal and this is represented as the assign. 31, it is represented as a number. Plus, that is the operator. 28, it's also a number. Multiplication, this is an operator,
एंड एक्स दैट इज द आइडेंटिफायर. सो टोकन और उसकी वैल्यू जो है वो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि आइडेंटिफायर एक टोकन है और y उसका एक इंस्टांस है, उसकी एक टोकन वैल्यू है जो कि हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं. हम इसको लेक्चर नंबर 9 के अंदर भी और उससे पहले भी इसके ऊपर बात कर चुके हैं जब हमने इनिशियल डिस्कशंस की थी हर फेज के बारे में कि उसका रोल प्ले क्या है. तो वहां पे हमने इन चीजों को देखा था कि किस तरह से इसको टोकन और उसकी वैल्यू को एक कॉम्बिनेशन के अंदर आप जो है वो राइट कर सकते हैं और जो हमारे पास ऑपरेटर्स हैं आप उसको सिंपली जो है उसके साथ उसकी वैल्यू प्रोवाइड नहीं करते क्योंकि प्लस एक ऑपरेटर है और इटसेल्फ बेसिकली जो है वो एज अ टोकन वर्किंग करता है. सो दिस इज द बेसिक रोल ऑफ लेक्सिकल एनालाइजर. वी कैन आल्सो से द लेक्सिकल एनालाइजर एज द स्कैनर. सो लेक्सिकल एनालाइजर आर स्कैनर टेक्स द सोर्स प्रोग्राम एज इनपुट एंड कन्वर्ट इट इनटू टोकन्स. और ये कैसे बिहेव करता है ये आप यहाँ पे देख सकते हैं. इसमें हमारे पास कुछ डेफिनेशंस हैं आज के टॉपिक से रिलेटेड. हमने कुछ डिस्कशंस करनी है उनकी. फर्स्ट ऑफ ऑल हम आइडिया लेना चाहते हैं ये टर्म्स डिफरेंट क्या है. जिस तरह हम लेग्स की बात करेंगे, फ्लेक्स की बात करेंगे, यैक की बात करेंगे, तो उसमें उसमें इन डेप्थ जाने से पहले हम देखना चाह रहे हैं कि बाय डेफिनेशन ये बेसिकली कंसेप्ट हमारे पास क्या है. सो व्हाट इज लेग्स? Legs is a program that generates lexical analyzer. चूंकि हम discussion कर रहे हैं first phase की, तो first phase हमारे पास lexical analyzer है, तो इससे related हमारे पास जो tool है, जो program है, वो legs है, और legs basically generate करता है lexical analyzer को. हम इसमें देखेंगे कि किस तरह से diagrammatical point of view से legs का क्या role play है, ये कैसे working करता है. ये कितने स्टेजेस के अंदर आप एक मुकम्मल लेक्सिकल एनालाइजर फंक्शन परफॉर्म कर सकता है, हम उसके ऊपर बात करेंगे. फर्दर वी कैन आल्सो से दैट लेग्स इज एन यूटिलिटी और सिंपली इट्स अ टूल और वी कैन से इन जनरल इट्स अ कंप्यूटर प्रोग्राम टू ऑटोमेटिकली क्रिएट अ स्कैनर इन सी. तो इसका काम ही यही है कि आप अपनी एक लेग्स प्रोग्राम को राइट करेंगे विद डॉट एल एक्सटेंशन के साथ, वो आप प्रोवाइड करेंगे लेग्स के कंपाइलर को और फिर फर्दर आपको ये जो है वो सी एक्सटेंशन की फाइल प्रोड्यूस करके दे देगा. हम इसके ऊपर बात करेंगे. तो इन जनरल हम यही देख रहे हैं कि फर्स्ट फेज ऑफ कंपाइलेशन जो है उसके अंदर जो है हम लेग्स टूल को एज अ प्रोग्राम और एज अ लेक्सिकल एनालाइजर के तौर पे हम इसको देखते हैं और इसका जो बेसिक फंक्शन है वो भी यही है कि ये ऑटोमेटिकली आपको बेसिकली हेल्प आउट करता है कि आप अपना स्कैनर जो है वो सी के अंदर बना सके. सो सिंपली लेक्स इज एन यूटिलिटी और सिंपली इट्स अ टूल और इन जनरल इट्स अ कंप्यूटर प्रोग्राम टू ऑटोमेटिकली क्रिएट्स अ स्कैनर इन सी बाय यूजिंग रूल्स फॉर टोकन्स एज रेगुलर एक्सप्रेशंस. एंड वी आर pretty much clear that regular expressions are the patterns and these patterns are used just to make sure the pattern of your program and further to recognize these patterns we use the transition diagrams. Aur inke concepts ko hum previous lecture mein lecture number 10 ke andar humne dekha tha kis tarah se transition diagram jo hai aapke given patterns ke upar jo ke आइडेंटिफाई होते हैं हमारे पास रेगुलर एक्सप्रेशन की मदद से, उनको किस तरह से ट्रांजिशन डायग्राम जो है इन द फॉर्म ऑफ फाइनाइट ऑटोमेटा आप कह सकते हैं उनको रिकॉग्नाइज करने का काम करते हैं. दिस प्रोग्राम लेग्स ओरिजिनली रिटन बाय दीज टू पर्संस माइक लेस्क एंड एरिक शिमिट एंड डिस्क्राइब्ड इन 1975. और ये यूनिक्स की बात करें, लिनक्स की बात करें, इन ऑपरेटिंग सिस्टम्स के लिए हमारे पास जो एनवायरनमेंट्स ये प्रोवाइड करते हैं उसमें आप लेग्स प्रोग्राम को राइट कर सकते हैं. और इसी तरह हमारे पास जो फ्लेग्स है इट्स अ लेग्स क्लोन एंड इट्स अ इट स्टैंड्स फॉर फास्ट लेक्सिकल एनालाइजर एंड इट इज वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर ओपन सोर्स वर्जन्स ऑफ द लेग्स. सो रीसेंट टाइम्स वी यूज द टर्म एज अ फ्लेग्स. So it generates a scanner in C, C++,
program from LX program that specifies token patterns and associated actions. तो ये सिंपली हमारे पास जो कंसेप्ट है लेग्स का, इससे हमें यही आइडिया मिला कि लेग्स बेसिकली एक प्रोग्राम है और जो आपको लेक्सिकल एनालाइजर जनरेट करने में हेल्प करता है. तो हम कह सकते हैं कि लेग्स एक टूल है, एक प्रोग्राम है जो ऑटोमेटिकली आपको एक स्कैनर प्रोवाइड करता है सी लैंग्वेज के अंदर, कि जिसकी मदद से जो कि आप बनाते हैं बाय यूजिंग द रूल्स फॉर टोकन एज रेगुलर एक्सप्रेशन. Here is the difference between legs and YAG, and we know it very well that first phase of compilation is the lexical analysis and the second phase of compilation is the syntax analysis. So lexical analyzer ke liye jo hamare paas tool hai jinki madad se hum automatically lexical analyzer bana sakte hain, wo hamare paas legs hai. As you can see in front of you, Legs is a lexical analyzer generator and correspondingly YAG is a parser generator. So legs programs recognize regular expressions and YAG generates parsers that accept a large class of context free grammars. So little bit we have discussed about the first phase uses the regular expressions, that is known as the legs program. And the second phase, that is directly related to the syntax, that is directly related to the grammar of your programs. So simply it produces the parsers. So legs related to recognize regular expressions mean to recognize the patterns, and the YAG basically is used to generate the parsers. Okay, so legs break up an input stream into more usable elements. मीन जो लेग्स प्रोग्राम है वो आपको टोकनाइज करने में हेल्प करेगा, क्योंकि स्ट्रीम ऑफ कैरेक्टर्स जो हैं आप उनको कंबाइन करेगा कलेक्टिवली और उनको मीनिंगफुल चंक्स के अंदर आगे डिवाइड करेगा, मीन इन द फॉर्म ऑफ टोकन्स. और YAG जो है ये वेरीफाई करेगा दैट द इनपुट इज सिंटैक्टिकली साउंड, कि आपने जो इनपुट इसको प्रोवाइड की है इन द फॉर्म ऑफ टोकन्स, फिर फर्दर उसके ऊपर जब प्रोसेसिंग करेगा तो उसमें फिर प्रोग्राम में चेक करेगा कि आपकी जो इनपुट है वो अकॉर्डिंग टू सिंटैक्स जो है वो परफेक्ट है और उसमें किसी किस्म के बग्स नहीं है. द फुल फॉर्म ऑफ YAG इज येट अनदर कंपाइलर. सो अकॉर्डिंग टू द प्रोसेसिंग ऑफ कंपाइलेशन यू कैन सी इन फ्रंट ऑफ यू देयर इज एन एग्जांपल. वी हैव द स्टेटमेंट a इज इक्वल टू b प्लस c मल्टीप्लाइड बाय d. We have to give this source code to the first phase of compilation, that is the lexical analyzer, and here the legs program plays its role. So it recognizes the patterns, it identifies the pattern that are used in your source code or the line of code, and after it it produces some type of tokens, and these tokens are given to the second phase of compilation, where actually the YAG tool perform its actions. So basically this is about syntax, this is about grammar, so it produces some type of a tree here you can see. So isi tarah jis tarah har phase ki apni kuch inputs hain, wo inputs receive karta hai aur fir further agle stage ke liye agle phase ke liye output produce karta hai. Isi tarah hamare paas jo legs hai ye first aapke phase ka hamare paas tool hai, और जो YAG है ये हमारे पास सेकंड फेज ऑफ कंपाइलेशन जो है वो उसके लिए एज अ टूल के तौर पे काम करता है. अब हम बेसिक डेफिनेशंस देख चुके हैं, यहां तक जो हमने अंडरस्टैंड किया है वो यही है कि हम जो मेजर डिस्कशन हमारी रहेगी वो लेग्स के ऊपर रहेगी, कि जो कंपाइलेशन का फर्स्ट फेज है लेक्सिकल एनालिसिस, उसके लिए हमारे पास जो है वो हम एक जनरेटर यूज करते हैं, हम एक प्रोग्राम यूज करते हैं, हम एक ऐसा प्रोग्राम यूज करते हैं जो ऑटोमेटिकली आपको लेक्सिकल एनालिसिस का एक्शन परफॉर्म करके दे. तो उसके लिए हम जो है वो लेग्स को यूज करते हैं. तो सिंपली ये एक आपको ऑटोमेटिकली एक स्कैनर प्रोवाइड करके देता है इन द फॉर्म ऑफ सी लैंग्वेज. अब हम इसको इसकी वर्किंग कैसे होती है, ये कैसे क्रिएट कर सकते हैं लेक्सिकल एनालाइजर क्रिएशन विद लेग्स, हम इसको कैसे परफॉर्म कर सकते हैं. यू कैन सी हियर दिस इज ए थ्री स्टेप प्रोसेस.
फर्स्ट ऑफ ऑल लेग्स सोर्स प्रोग्राम राइट किया जाता है। लेग्स प्रोग्राम को आप राइट करते हैं और हमेशा जब भी इस प्रोग्राम को राइट करेंगे, इसको सेव करेंगे, इसकी एक्सटेंशन जो होगी हमारे पास वो डॉट एल फॉर्म के अंदर होगी। मीन एनी नेम यू कैन राइट इन द नेम ऑफ योर प्रोग्राम। फाइल नेम आप कुछ भी रख सकते हैं लेकिन उसकी एक्सटेंशन आप हमेशा जब भी देंगे वो डॉट एल के साथ आप रिप्रेजेंट करेंगे एंड इट विल कंफर्म दैट योर प्रोग्राम इज रिटन इन एज अ लेक्चर प्रोग्राम। लेग्स कंपाइलर को आप देंगे, लेग्स प्रोग्राम लेग्स कंपाइलर फर्दर जो है वो कंपाइलेशन करेगा आपकी लेग्स फाइल की और ये प्रोड्यूस कर देगा एक सी फाइल जो, और उसका नाम हमेशा एज इट इज ऐसे ही यूज होगा जिस तरह आप देख रहे हैं। सो लेग्स इज बेसिकली द नेम ऑफ फाइल दैट यू हैव यूज्ड हियर। सो डॉट वाई वाई डॉट सी, सी रिप्रेजेंटिंग दैट दिस इज द नेम ऑफ यूर सी फाइल। सो लेग्स कंपाइलर का फर्स्ट एक्शन क्या है कि लेग्स प्रोग्राम में लिखी गई फाइल को इनपुट लेता है और उससे एक फाइल सी फॉर्म में के अंदर या सी एक्सटेंशन के साथ जो है वो फाइल आपकी प्रोड्यूस करके आपको प्रोवाइड करके दे देता है। सो बेसिकली लेग्स कंपाइलर का फंक्शन ही यही है कि यहां से आपने लेग्स प्रोग्राम को गेट करना है और फिर फर्दर इसने ट्रांजिशन डायग्राम्स आगे जो है वो आपको प्रोवाइड करनी है और उनकी रिकॉग्निशन के ऊपर जो है फर्दर आप जो है वो उसमें डॉट सी की एक्सटेंशन के साथ एक फाइल इसने प्रोड्यूस करनी है। Then this legs.yy.c file is given to the C compiler and it produces the a.out file and simply this is the file that is known as the lexical analyzer. So this a.out is represented as the lexical analyzer. So the C compiler is actually building your compiler, is building your lexical analyzer. Then this lexical analyzer इसको आप फिर किसी भी हाई लेवल लैंग्वेज के अंदर प्रोग्राम लिखा हुआ जो भी आपका इनपुट स्ट्रीम है सी के अंदर, सी प्लस प्लस लैंग्वेज के अंदर जो भी आपका प्रोग्राम लिखा होगा वो इन द फॉर्म ऑफ इनपुट स्ट्रीम आप प्रोवाइड करेंगे ए डॉट आउट को और ए डॉट आउट जो है वो इस पे प्रोसेसिंग करने के बाद सीक्वेंस ऑफ टोकन आपको प्रोवाइड करके देगा। सो इन थ्री स्टेप्स इन थ्री स्टेजेस यू कैन सी हेयर that from start of lex source program file jo aapne provide ki thi lex compiler ko usse further usne aapko c extension ke sath ek file provide ki hai aur c extension wali file aap jo hai wo further transform kar rahe hain c compiler ko provide kar rahe hain c compiler usse fir aapko jo hai lexical analyzer bana ke de raha hai। so this lexical analyzer can take any type of input from source program so a high level language and it can produce the sequence of token। so agar hum isko summarize kare to hum keh sakte hain ke jo first isme three stages ke andar jo first stage hai usme legs file ki compilation aap kar rahe hain, second mein aap jo hai wo compiler ko build kar rahe hain aur third ke andar jo hai wo aap apni lexical analyzer jo hai wo uski execution perform kar rahe hain। so three different files are here, so lex.l, lex.yy.c and third one is a.out। so inko further humne yahan pe write up kiya hai ki lex.l kya hai, it's a lex source program and it always with .l extension ke jab bhi aap is file ko write up karenge hamesha is file ki jo extension hai wo .l ke sath aap write karenge। number 2 lex.yy.c, it's a c language file generates by lex compiler। तो ये डेफिनेट है कि इसको लेग्स कंपाइलर आप देख सकते हैं कि ये इसको प्रोड्यूस कर रहा है और फर्दर लेग्स कंपाइलर ट्रांसफॉर्म्स द इनपुट पैटर्न्स इनटू अ ट्रांजिशन डायग्राम। तो जो भी इनपुट पैटर्न्स आपको मिलेंगे ये उनको ट्रांजिशन डायग्राम्स के अंदर जो है वो उसको ट्रांसफॉर्म करेगा, मीन उसको कन्वर्ट करेगा। थर्ड वन इज ए डॉट आउट एंड दिस इज एक्चुअली द लेक्सिकल एनालाइजर विच कैन टेक एनी टाइप ऑफ हाई लेवल लैंग्वेज कोड एंड देन प्रोड्यूसेस द सीक्वेंस ऑफ टोकन्स एंड सिंपली दिस प्रोसेस इज कंप्लीटेड इन दिस वे। सो हमने इसी के अकॉर्डिंग जिस तरह हमने यहाँ पे बात की है कि लेग्स कंपाइलर आपको ट्रांजिशन डायग्राम बना के देगा, तो उसी से रिलेटेड हमने यहाँ पे ये बताया हुआ है के टोकन्स आपके पास जो है वो स्पेसिफाई होते हैं रेगुलर एक्सप्रेशन की हेल्प से और ट्रांजिशन डायग्राम्स को आप यूज करते हैं ताकि आप अपने टोकन्स को रिकॉग्नाइज कर सकें।
आई होप कि आपको यहाँ से मुकम्मल आइडिया मिल गया होगा कि किस तरह से हमारे पास जो है वो डिफरेंट स्टेप्स के साथ आप लेक्सिकल एनालाइजर को बनाते हैं और वो बेसिक फंक्शन अपना रोल प्ले करता है। देन क्वेश्चन अराइजेस हाउ द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ लेक्स प्रोग्राम। सो दिस इज द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ लेक्स प्रोग्राम। लेक्स प्रोग्राम इज डिवाइडेड इंटू थ्री सेक्शंस। फर्स्ट वन इज रिप्रेजेंटेड एज डिक्लेरेशंस। आफ्टर दैट यू हैव डबल परसेंट साइन, देन ट्रांसलेशन रूल्स आर देयर। आफ्टर दैट डबल परसेंट साइन एंड यू हैव द ऑक्सिलरी फंक्शंस। हर सेक्शन के अंदर डिफरेंट टाइप का आप कोड जो है वो राइट कर सकते हैं। यहाँ पर डिक्लेरेशंस है, डिक्लेरेशन सेक्शन में क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं उसको हमने यहाँ पे राइट किया है। इट इंक्लूड्स डिक्लेरेशन ऑफ वेरिएबल्स, इंक्लूड फाइल्स, लाइब्रेरीज, कॉन्स्टेंट्स एंड रेगुलर एक्सप्रेशन, रेगुलर डेफिनेशंस। तो डिक्लेरेशन के अंदर जो है वो हम इन तमाम कंपोनेंट्स को राइट कर सकते हैं। आपके प्रोग्राम के अंदर जितने भी वेरिएबल्स यूज हो रहे हैं, आप जिस तरह सी में डिक्लेरेशन करते हैं इंट ए कॉमा बी कॉमा सी, इस फॉर्म के अंदर फ्लोट टाइप का वेरिएबल आप लेते हैं, उनको आप जो है वो यहाँ पर डिक्लेयर करेंगे। सो ऑल टाइप ऑफ वेरिएबल विल बी डिक्लेयर्ड हियर। इसी तरह आपने कुछ हैश इंक्लूड stdio.h, हैश इंक्लूड conio.h, इस फॉर्म के अंदर भी अगर आपने कोई हेडर फाइल्स को यूज करना है तो उसको भी आप इसी सेक्शन के अंदर, डिक्लेरेशन सेक्शन के अंदर जो है वो उसको राइट करेंगे। फर्दर कॉन्स्टेंट्स है हमारे पास इन द फॉर्म ऑफ आइडेंटिफायर्स दैट आर यूज्ड बेसिकली एज द कॉन्स्टेंट्स, उसको भी आप यहाँ पे राइट अप करेंगे। और फर्दर रेगुलर डेफिनेशंस जिनके कंसेप्ट हम जो है वो लेक्चर नंबर 9 और 10 के अंदर हम देख चुके हैं, उनको भी आप यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे। सो डिक्लेरेशन सेक्शन इज बेसिकली रिप्रेजेंटिंग योर वेरिएबल डिक्लेरेशंस। दे इंक्लूड फाइल्स, लाइब्रेरीज, कॉन्स्टेंट्स एंड रेगुलर डेफिनेशंस जिनको आप यहाँ पे पॉसिबल है के राइट कर सकते हैं। इसी तरह जो हमारे पास सेकंड सेक्शन है एज अ ट्रांसलेशन रूल, आप यहाँ पे उसको देख रहे हैं, इसके अंदर पॉसिबिलिटी हमारे पास जो है वो उसमें उसका वे आपको यहाँ पे नजर आ रहा है। So you can write here the patterns and further related action. So this is the basic rule के pattern आप यहाँ पे write करेंगे और उसके साथ ही जो है फिर आप action को write up करेंगे। Each pattern is a regular expression. So this pattern representing the regular expressions which can use the regular definition of the declaration section. तो यहाँ पे आपने जो regular expression का pattern use करेंगे वो actual में जो आपके पास रेगुलर डेफिनेशन आपने ऊपर लिखी होगी डिक्लेरेशन सेक्शन के अंदर, ये उसको यूज करेगा, उन रेगुलर डेफिनेशन को आप यहाँ पे यूज करेंगे। वी विल टेक एन एग्जाम्पल एंड वी विल क्लियर द आइडिया हाउ टू राइट द पैटर्न्स एंड देयर करस्पॉन्डिंग एक्शंस। इसी तरह हमारे पास जो एक्शंस हैं ये बेसिकली सम पीस ऑफ कोड्स होंगे, और जिस तरह के आप सी प्रोग्रामिंग के अंदर, C++ प्रोग्रामिंग के अंदर अपने कोड को टाइप करते हैं, सो कोड फ्रेगमेंट्स जो है हम उनको यहाँ पे एज इन द फॉर्म ऑफ एक्शंस राइट करेंगे। सो पैटर्न्स के अंदर रेगुलर एक्सप्रेशंस जो कि यूज करेंगे डेफिनेशंस को जिनको हमने ऊपर डिक्लेरेशंस के अंदर लिखा होगा, क्योंकि हम देख सकते हैं कि यहाँ पे रेगुलर डेफिनेशंस जो है वो अलाउ है डिक्लेरेशन सेक्शंस के अंदर, तो उन रेगुलर डेफिनेशंस को हम यूज करेंगे एज अ पैटर्न इन द फॉर्म ऑफ रेगुलर एक्सप्रेशंस हियर। And for every regular expression, we will have corresponding action is there. इसी तरह कुछ हमारे पास functions होंगे, ये functions section है, third section आप यहाँ पे देख रहे हैं। This representing the auxiliary functions, it has additional functions used in the action. तो जब भी आप Lex program को write करेंगे तो 3 उसके अंदर parts हैं, और इन 3 parts से related जो भी information है उसको आपने जो है वो अपने प्रोग्राम का पार्ट बनाना है। सो बेसिकली बिफोर गोइंग टू द एग्जांपल ऑफ दिस लेक्स प्रोग्राम, वी नीड सम टाइप ऑफ डिस्कशन अबाउट द डिजाइन ऑफ ए लेक्सिकल एनालाइजर जनरेटर। दिस इज द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ लेक्सिकल एनालाइजर जनरेटर। सो बेसिकली इट इज अ 2-स्टेप प्रोसेस। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव द रेगुलर एक्सप्रेशंस,
these regular expressions are converted into NFA, and these NFA are further converted into the DFA. So non-deterministic finite automata is basically it provides you some form of automata which are used in the form of simulation. So these simulate the non-deterministic finite automata just to recognize the tokens that are just identified by the regular expressions. और इसी तरह से फिर NFA के अकॉर्डिंग हम जो है वो DFA बनाते हैं और उसकी डायग्राम्स जो है वो हमें जो है वो उनको हम यूज करते हैं जस्ट टू सिमुलेट DFA टू रिकॉग्नाइज टोकन. तो टू स्टेप प्रोसेस है. लेक्सिकल एनालाइजर जनरेटर का प्रोसेस जो है कि आप रेगुलर एक्सप्रेशंस को ट्रांसफॉर्म करेंगे NFA के अंदर और फर्दर सेकेंड स्टेप में NFA को कन्वर्ट करेंगे आप DFA के अंदर. इसमें अगर हम देखें इसको थोड़ा सा डायग्रामेटिकली अगर हम इस कंसेप्ट को देखें तो आप देख सकते हैं वी हैव हेयर द डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोडक्शन पैटर्न्स द P1 रिप्रेजेंटिंग द पैटर्न 1 एंड करस्पोंडिंगली वी हैव द एक्शन 1 एंड सिमिलरली इफ वी हैव द पैटर्न 2 P2 रिप्रेजेंटिंग पैटर्न 2 वी हैव द करस्पोंडिंग एक्शन 2 एंड सेम लाइक दैट if we have the pattern n we have the corresponding action number n. So these are basically legs specification with regular expressions. So ye is form ke andar jo hai wo aap legs specification provide karte hain ki yahan pe aapke patterns honge aur har ek pattern ke corresponding jo hai wo hum uska action use karenge. Ab agar hum उस कंसेप्ट को देखें जिसको अभी जस्ट हमने कवर अप किया है जिसको जस्ट हमने अभी देखा था तो उसमें आप देख सकते हैं कि जो ट्रांसलेशन रूल्स हैं उनको राइट करने का वे हमारे पास क्या है कि आप पैटर्न्स प्रोवाइड करते हैं कि किस फॉर्म की रेगुलर एक्सप्रेशन आप राइट करेंगे अपने प्रोग्राम में यूज कर पाएंगे और उसके करस्पॉन्डिंग हम जो है वो कौन सा एक्शन जो है वो परफॉर्म करेंगे. सो दिस इज क्लियर नाउ दैट यू हैव द पैटर्न्स. After that you have space and after that you have the corresponding actions. So P1 ke against action 1, P2 ke against action 2 and so on to Pn ke against action n jo hai wo usko aap perform kar sakte hain. And overall these are the leg specification with regular expressions and you convert these actions to give it to the non-deterministic finite automata. और इसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह से हमारे पास जो डिफरेंट डायग्राम्स हैं या डिफरेंट कंस्ट्रक्ट्स हैं डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं हर पैटर्न और एक्शन के अगेंस्ट उसको हमने इन द फॉर्म ऑफ नॉन डिटर्मिनिस्टिक फाइनाइट ऑटोमेटा यहाँ पे राइट किया है और बाद में इनको कंबाइन किया है वाया यूजिंग द सेम सिंगल स्टार्ट स्टेट एंड आफ्टर प्रोसेसिंग दिस वन द नॉन डिटर्मिनिस्टिक फाइनाइट ऑटोमेटा इज कन्वर्टेड इनटू द DFA. So basically this is the full form of designing a lexical analyzer just by starting using the regular expressions via the patterns and the corresponding actions, then giving it to the non-deterministic finite automata and finally converting it into the DFA. So is tarah se wo jo concept tha hamare paas ki kis tarah se hamare paas translation rules work out karte hain to ye diagram jo hai isse hame help out हो रहा है कि किस तरह से पैटर्न्स और उनके करस्पॉन्डिंग एक्शंस जो है उनको यूज करते हुए हम एक पार्टिकुलर NFA के अंदर जा सकते हैं या उसमें हम फर्दर जो है वो प्रोसीड कर सकते हैं और NFA की फर्दर कन्वर्जन जो है हमारे पास इन द फॉर्म ऑफ ट्रांसलेशन टू DFA वो पॉसिबल है. ये कुछ कंसेप्ट्स हैं इनके ऊपर हमारी बात हुई थी. दीज आर द स्पेसिफिकेशन ऑफ पैटर्न्स फॉर टोकन्स के किस तरह से रेगुलर डेफिनेशंस जो है वो हम देख सकते हैं उनको राइट कर सकते हैं. सो दीज आर डिफरेंट कॉम्बिनेशंस. यू कैन सी हियर कि जब हम लेटर की बात करते हैं तो उसमें कैपिटल A टू कैपिटल Z और या स्मॉल A से लेकर स्मॉल Z तक जितने भी लेटर्स हैं वो रिप्रेजेंट होते हैं एज अ फॉर्म ऑफ लेटर. इसी तरह डिजिट की बात करें तो डिजिट में भी आप देख सकते हैं 0, 1, 2 एंड सो ऑन टू 9. सो ऑल दीज डिजिट्स आर रिप्रेजेंटेड बाय यूजिंग सिंगल रेगुलर डेफिनेशन दैट इज द डिजिट एंड सेम लाइक दैट आईडी रिप्रेजेंटिंग द आइडेंटिफायर्स
And the basic rule to write the identifier is the first character should be a letter. After that, you can have the combination of letter or digit, zero or more time, because we have the steric here. Pascal programming language की अगर बात करें, ये particular rule जो आपको यहाँ पे identifier के against लिखा हुआ मिल रहा है, ये actual में Pascal language के against बनाया गया है, क्योंकि Pascal language के अंदर जो हमारा variable को write करने का rule है, identifier को write करने का rule है, वो simply यही है कि first character as a letter लेंगे और उसके बाद any combination of letter और digit आप write कर सकते हैं और इसकी एग्जिस्टेंस जो है लेटर और डिजिट कॉम्बिनेशन की वो जीरो और मोर टाइम यहाँ पे आ सकती है. सो इट मीन कि अंडरस्कोर का कंसेप्ट हमारे पास यहाँ पे नहीं है पास्कल लैंग्वेज के अंदर आइडेंटिफायर को राइट करते हुए. सो ऑलवेज व्हेनेवर यू हैव टू राइट योर आइडेंटिफायर यू हैव टू टाइप फर्स्ट कैरेक्टर इन द फॉर्म ऑफ लेटर आप यहाँ पे राइट करेंगे. इसी तरह अगर आपको मोर देन वन डिजिट्स रिक्वायर्ड है, आई मीन 15 नंबर आपको रिक्वायर्ड है, तो उसके लिए आप इस रूल को पिक करेंगे. यू हैव द डिजिट्स एज अ रेगुलर डेफिनेशन एंड यू कैन हैव इट्स राइट फॉर्म एज डिजिट डिजिट्स एंड फर्दर और डिजिट. सो सिंगल डिजिट के लिए आप इस रूल को पिक करेंगे और मोर देन वन डिजिट्स के लिए जो है वो आप इसकी कन्वर्जन जो है वो इसको देखेंगे. इसके ऊपर भी हमारी बात हो चुकी है कि किस तरह से आप इन डेफिनेशंस के साथ जो है वो आप अपना रेलेवेंट जो भी आपकी डिमांड है उसके अकॉर्डिंग आप अपना नंबर आइडेंटिफायर या कोई भी इस तरह का एलिमेंट जो आपको रिक्वायर्ड है वो आप यहां से गेट कर सकते हैं. इसी के साथ हमने लेक्चर नंबर 9 के अंदर नोटेशनल शॉर्ट हैंड्स के ऊपर भी बात की थी, जिसमें आप देख सकते हैं कि कुछ रेगुलर पैटर्न्स यहाँ पे दिए गए हैं. R plus we can also write it as R R star, R question mark as a unary operator you can write it R or zero mean zero or one occurrence of this pattern. A small a to z representing a range of letters that are basically a b c or so on to z. इसी तरह digit जो है उसको short form में short hand notation में आप 0 to 9 भी लिख सकते हैं और आपके पास जो numbers हैं जो कि पॉसिबिलिटी है कि पॉजिटिव नेगेटिव एक्सपोनेंट फॉर्म किसी भी फॉर्म के अंदर आपका नंबर हो सकता है, ये उसकी कॉम्बिनेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको दी गई. तो सिंपली ये कुछ रेगुलर डेफिनेशंस हैं और इन्हीं की हमने यहाँ पे जो है वो थोड़ी सी शॉर्ट हैंड फॉर्म के अंदर इनको यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है. तो इनके ऊपर हमारी बात हो चुकी थी जब हमने लेक्चर नंबर 10 के अंदर इसको यूज किया था. तो फर्दर हम इनको हम नेक्स्ट प्रोसीड करेंगे एंड दिस इज द डायग्राम व्हिच वी हैव आल्सो डिस्कस इन द लेक्चर नंबर 10 कि किस तरह से ये एक टेबल है, इसमें हमें रेगुलर एक्सप्रेशंस दी गई हैं और उनके करस्पोंडिंग उनके टोकन्स हैं और उनकी एट्रीब्यूट वैल्यू जो है वो आपको यहाँ पे नजर आ रही है. सो वी हैव डिफरेंट टाइप ऑफ रेगुलर एक्सप्रेशंस आर देयर. You can see here there are different type of reserve keywords like that if, then, else और इसी तरह कुछ operators आपको relational operators के तौर पे यहाँ पे नजर आ रहे हैं. तो जो हमारे reserve keywords हैं अगर हम उनको use करते हैं अपने program के अंदर तो actual में उनकी tokenization जो है वो similar है. So if we have if in the form of regular expression pattern then the relevant token that will be produced will be if. इसी तरह then और else की बात करें तो उसके corresponding हमें जो token मिलेंगे वो भी then और else ही होंगे. इसके मुकाबले में जो relational operators हैं इसकी अगर हम बात करें these are our patterns, these are our regular expressions, then correspondingly we will have the token category as the relo, the relational operator. तो ये हमारे पास जो है वो tokens हैं और उसी के अकॉर्डिंग हमारे पास जो उनकी एट्रीब्यूट वैल्यूज है इन द फॉर्म ऑफ कॉन्स्टेंट्स उसको हमने यहाँ पे राइट किया है. अब एक्चुअल में हम इनको यूज करना चाह रहे हैं, हम नेक्स्ट एग्जांपल लेना चाह रहे हैं इन पार्टिकुलर 6 रिलेशनल ऑपरेटर्स के ऊपर कि किस तरह से बेसिकली इन द फॉर्म ऑफ कॉन्स्टेंट जो हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं इनके ऊपर जो है हमने अपने एक लेक्स प्रोग्राम की एग्जाम्पल जो है वो हम यहाँ पे देखेंगे.
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कंप्लीट प्रोग्राम है जो कि राइट किया गया है, और यहाँ पे हमारे पास इसको थ्री सेक्शंस में हमने डिवाइड किया है. फर्स्ट सेक्शन रिप्रेजेंटिंग द डिक्लेरेशंस, यू कैन सी हियर दिस इज द फर्स्ट सेक्शन ऑफ योर लेक्चर प्रोग्राम. दिस सेक्शन इज रिप्रेजेंटेड एज द डिक्लेरेशन. Then after that we have the second section, this section representing the translation rules, and after that we have the third section of your program that is represented as the auxiliary function. So overall this is a LEGS program for the tokens and the tokens which we have just seen in previous slide. So jo relational operators ke according hum wo piche table dekh ke aaye hain, humne usi ke according jo hai wo iski yahan pe implementation jo hai wo usko dekh rahe hain. अब इसमें जिस तरह आप देख सकते हैं कि जो डिक्लेरेशन का सेक्शन है उसमें हम रेगुलर डेफिनेशंस कुछ राइट अप की हैं और कुछ कमेंट्स भी आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं. और इसी तरह जो सेकंड सेक्शन है ट्रांसलेशन रूल्स का, उसमें आप देख सकते हैं कि आपके पास यहाँ पे रेगुलर एक्सप्रेशंस को हमने राइट किया है और फर्दर उनके करस्पॉन्डिंग जो एक्शन है उनको हम यहाँ पे राइट अप कर रहे हैं. थर्ड वन वी हैव द एडिशनल ऑक्सिलरी फंक्शंस दैट कैन बी रिटन हियर इन द सेक्शन ऑफ ऑक्सिलरी फंक्शंस. तो इस तरह से तीन सेक्शंस के अंदर हमारा जो प्रोग्राम है उसको हमने डिवाइड किया. अब इसमें जिस तरह हम यहाँ पे लिख रहे हैं, यू कैन सी हियर दिस इज द परसेंट साइन, दिस इज द कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट, दिस इज द परसेंट साइन, दिस इज द कर्ली ब्रैकेट क्लोज. So, इस कॉम्बिनेशन के अंदर आप जब भी अपना कोई वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे वो हमेशा आप इस कॉम्बिनेशन के अंदर राइट करेंगे. तो अगर हम यहाँ पे वेरिएबल डिक्लेयर करें int a, एक सिंगल वेरिएबल अगर डिक्लेयर करें, डबल वेरिएबल डिक्लेयर करें, एनी टाइम आप किसी भी वेरिएबल को डिक्लेयर करें, एनी टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर करें, तो आप हमेशा उसको इस सेक्शन के अंदर जो है वो डिक्लेयर करेंगे. तो जो रेगुलर डेफिनेशंस होंगी आप हमेशा उनको इन सेक्शन के बाहर जो है वो उसको डिक्लेयर करेंगे. मीन दिस कॉम्बिनेशन यू कैन सी द परसेंट एंड कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट, परसेंट एंड कर्ली ब्रैकेट क्लोज, विद इन दिस कॉम्बिनेशन यू कैन डिक्लेयर योर वेरिएबल्स. बट फॉर रेगुलर डेफिनेशंस यू नीड नथिंग, यू हैव टू राइट जस्ट आउटसाइड दिस कॉम्बिनेशन. जिस तरह के आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं हमने रेगुलर डेफिनेशंस को यहाँ पे राइट किया. तो जस्ट हम यहाँ पे कमेंट्स राइट कर रहे हैं, डेफिनेशन ऑफ मैनिफेस्ट कॉन्स्टेंट्स, कॉन्स्टेंट्स इन द फॉर्म ऑफ एल टी द रिलेशनल ऑपरेटर लेस देन एल ई लेस देन इक्वल ई क्यू इक्वल एन ई नॉट इक्वल जी टी ग्रेटर देन एंड जी ई ग्रेटर देन इक्वल. इसी तरह कुछ रिजर्व कीवर्ड्स हैं उनको एज अ कॉन्स्टेंट हम यहाँ पे देख रहे हैं, इफ है देन है एल्स है और आईडी नंबर और रिलेशनल ऑपरेटर्स है. सो ओवरऑल हम इस प्रोग्राम के अंदर जो बात करेंगे, नंबर वन रिलेशनल ऑपरेटर्स की बात होगी, कीवर्ड्स की बात होगी, आईडी नंबर्स और इस तरह की चीजें जो है वो हम उनको इसमें देखेंगे. फर्दर जो रेगुलर डेफिनेशंस हैं उसमें आप देख सकते हैं जो कि हमने यहाँ पे राइट की है. फर्स्ट वन इज द डेलिमीटर, दिस इज द डेलिम. और इसका जो हमारे पास रेगुलर डेफिनेशंस के अंदर जो हम यहाँ पे देख सकते हैं इन डिटेल हमारे पास जो यहाँ पे नजर आ रहा है वो स्पेस है, बैक स्लैश टी है, बैक स्लैश एन है, स्पेस रिप्रेजेंटिंग वन स्पेस, बैक स्लैश टी रिप्रेजेंटिंग मोर देन वन स्पेस इन द फॉर्म ऑफ टैब, बैक स्लैश एन रिप्रेजेंटिंग द लाइन ब्रेक. So similar like that, we have the WS as a white space, and you are writing here the delimiter for one or more than one instances. अब यहाँ पे गौर करने वाली बात है, चूंकि हम यहाँ पे delim को यहाँ पे as a regular definition write कर चुके हैं, तो जब हम इसको यहाँ पे again use करेंगे तो हमने इसको in the form of curly brackets जो है वो इसको write करना है. इसके मुकाबले में जो भी आपका रेगुलर डेफिनेशन में जो भी एलिमेंट आप फर्स्ट टाइम उसको यूज करेंगे उसको उसके जो कॉम्बिनेशन है हमेशा उसकी जो वैल्यूज है हमेशा उसको आप जो है वो
स्क्वेयर ब्रैकेट्स के अंदर राइट करेंगे, लेकिन जिसको आप ऑलरेडी वन टाइम यूज कर चुके होंगे, जब उसको आप इन डिटेल यहाँ पे देखेंगे तो हमेशा उसके लिए आप जो है वो कर्ली ब्रैकेट्स का इस्तेमाल करेंगे। लेटर रिप्रेजेंटिंग कैपिटल ए टू जी और स्मॉल ए टू जी, डिजिट रिप्रेजेंटिंग 0 to 9 रेंज, आईडी रिप्रेजेंटिंग द लेटर एज अ फर्स्ट सिंबल एंड आफ्टर दैट कॉम्बिनेशन ऑफ लेटर आर डिजिट 0 और मोर टाइम। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डेलिमीटर को हमने ऑलरेडी हमारे पास ये रेगुलर डेफिनेशन में आ रहा था, जब हमने यहाँ पे इसको राइट किया है तो ये कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर हमने इसको राइट किया है। और डब्ल्यू एस अगेन आपको यहाँ पे नजर नहीं आ रहा, या नेक्स्ट ए टू जी है या स्मॉल ए टू जी है, इसकी कोई डेफिनेशन आपको यहाँ पे नजर नहीं आ रही। अगर हम डिजिट की बात करें या डिजिट राइट साइड पे कहीं भी यूज नहीं हो रहा, लेकिन अगर हम लेटर की बात करें तो लेटर की इंफॉर्मेशन हम पहले दे चुके हैं इन द फॉर्म ऑफ रेगुलर डेफिनेशन। सो यहाँ लेटर उसको हमने ये कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर राइट किया है, और अगेन उसके बाद जो कॉम्बिनेशन है विद इन स्टार जो आप यहाँ पे राइट कर रहे हैं, सो लेटर और डिजिट ये दोनों चीजें जो है ये एज अ रेगुलर डेफिनेशन आप पहले यूज कर चुके हैं, तो इसलिए हमने इन दोनों को कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर राइट किया है। ओके, सो ये तमाम के तमाम कंसेप्ट लेक्चर नंबर 9 और 10 के अंदर हम डिस्कस कर चुके हैं कि किस तरह से रेगुलर डेफिनेशन को राइट किया जाता है, और डिफरेंट रेगुलर डेफिनेशन जो है उनके करस्पॉन्डिंग कौन सी वैल्यूज जो है वो पॉसिबल है और उनको हम राइट कर सकते हैं। इसी तरह सेकेंड सेक्शन की अगर बात करें, दी ट्रांसलेशन रूल्स की अगर हम बात करें, तो वहां पे भी आप देख सकते हैं कि फॉर एग्जाम्पल दिस इज दी रेगुलर एक्सप्रेशन, सो अकॉर्डिंग टू आवर डेफिनेशन, अकॉर्डिंग टू आवर इंफॉर्मेशन ऑफ ऑफ थ्री सेक्शन लेग्स प्रोग्राम्स स्ट्रक्चर, तो उसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास जो ट्रांसलेशन रूल्स है सेकेंड सेक्शन है उसके अंदर आप हमेशा पैटर्न्स लिखेंगे, और पैटर्न्स जो है वो रिप्रेजेंट करेंगे रेगुलर एक्सप्रेशंस को, सो इट मीन पैटर्न्स पे आप यहाँ पे रेगुलर एक्सप्रेशंस को राइट करेंगे, और उनके करस्पॉन्डिंग आप एक्शंस जब राइट करेंगे तो ये वो एक्शंस होंगे जो एक्चुअल में आप ऊपर डिक्लेरेशन के अंदर इन द फॉर्म ऑफ रेगुलर डेफिनेशन आपने राइट किए होंगे। सो आप देख सकते हैं इसमें कि जब हम सेकंड में आते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दिस इज डब्ल्यू एस, एंड ये बेसिकली व्हाइट स्पेस को रिप्रेजेंट करता है, इसकी कोई इंफॉर्मेशन ऊपर जो है डिक्लेरेशन के अंदर अगर हम देखें तो वो हम बता चुके हैं कि इसका जो पैटर्न होगा वो डेलिमीटर प्लस है, तो यहाँ पे हम लिख रहे हैं कि इसके करस्पॉन्डिंग एक्चुअल में हम कोई एक्शन परफॉर्म नहीं कर रहे, क्योंकि ये बात हमने पहले भी की थी कि जो लेक्सिकल एनालाइजर है ये टोकन्स जनरेट करता है, लेकिन करस्पॉन्डिंग टू वाइट स्पेस इट हैज नो टोकन एज इन द फॉर्म ऑफ टोकन दैट कैन बी गिवन टू द नेक्स्ट फेज टू द पार्सर। तो हमारे पास ये पॉसिबल नहीं है इसमें हमारे पास कि ये नेक्स्ट फेज के लिए टोकन जो है वो इसमें से जनरेट हो और हम उसको प्रोवाइड कर सके। इसी तरह ये कीवर्ड्स आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं इफ देन और एल्स की फॉर्म के अंदर, तो इसमें भी हमारे पास कोई चेंज नहीं है, इनकी डेफिनेशन नहीं है हमारे पास, तो इनको भी हम एज इट इज ही यहाँ पे राइट कर रहे हैं। सो वी आर रिटर्निंग रिटर्न इफ रिटर्न देन एंड रिटर्न एल्स करस्पॉन्डिंग टू दीज कीवर्ड्स। After that we have the ID, this is the identify, and we have writing the install ID function will be called, जिस तरह के आपको यहाँ पे install ID function नजर आ रहा है, तो हमने ये बात की थी कि ये आपके पास regular expressions होंगी और हर regular expression के corresponding हम यहाँ पे जो है वो उसके relevant action जो है वो उसको write up करेंगे। तो और actions के अंदर क्या possibility है, हम उन फंक्शंस को यूज करेंगे जिनकी इंफॉर्मेशन, जिनकी एक्सप्लेनेशन या उन फंक्शंस की जो एग्जिस्टेंस है वो आपके पास ये थर्ड सेक्शन के अंदर अवेलेबल होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि थर्ड सेक्शन के अंदर जो फंक्शन हम देख रहे हैं यहाँ पे इंस्टॉल आईडी का या इंस्टॉल नंबर की फॉर्म में, उनको आप एक्चुअल में यहाँ पे एक्शंस के अंदर जो है
सेकंड सेक्शन में आप यहाँ पे यूज कर रहे हैं। सो बेसिकली इंस्टॉल आईडी ये फंक्शन है, इसके ऊपर हमने लेक्चर नंबर 10 पे भी बात की थी। वो कुछ डिस्कशंस हमारी इस तरह से थी कि रिजर्वर्स और आइडेंटिफायर्स का बेसिकली पैटर्न जो है वो सिमिलर है। अब किस तरह से ये आइडेंटिफाई किया जाता है कि आपको मिलने वाला एक आइडेंटिफायर जो है क्या वो एक रिजर्व वर्ड तो नहीं है, कि रिजर्व कीवर्ड तो नहीं है। उसके लिए हमने ये कंसेप्ट देखा था कि इनिशियली हम अपने रिजर्व वर्ड्स की इंफॉर्मेशन जो है हम उसको स्टोर कर देते हैं सिंबल टेबल के अंदर। तो जब भी हमें कोई आइडेंटिफायर मिलता है हम सिंबल टेबल में से मैच करते हैं। अगर हमारा जो आइडेंटिफायर का पैटर्न है अगर वो रिजर्व वर्ड से मैच करता है सिंबल टेबल के अंदर जो कि रिजर्व वर्ड्स हमने इनिशियली स्टोर किए होंगे, तो वहां से हमें कंफर्म हो जाएगा कि हमारा जो आइडेंटिफायर है वो रिजर्व वर्ड है। अगर वहां से उसकी मैचिंग नहीं होती तो फिर कंफर्म हो जाएगा कि अब हमने जो आइडेंटिफायर यूज किया है वो एक लीगल आइडेंटिफायर है, वो रिजर्व कीवर्ड नहीं है। सो इसका कंसेप्ट जो है हम लेक्चर नंबर 10 के अंदर देख चुके हैं। तो वही बेसिकली इंस्टॉल आईडी की फॉर्म में हम यहाँ पे फंक्शन जो यूज कर रहे हैं इसका कंसेप्ट वही है। सो इसमें हम जो है YYL वैल्यू जो है इसको प्रोवाइड करेंगे, इसका जो भी रिजल्ट फंक्शन कॉल होगा इसका रिजल्ट इसको मिलेगा। YYL वैल्यू जो कि ग्लोबल वेरिएबल है ये इसकी वैल्यू को यूज करेगा और हम इसके थ्रू जो है वो रिटर्न कर देंगे अपनी आईडी की वैल्यू को। हम इनके ऊपर बात करेंगे ये YYL वैल्यू क्या है या इस तरह के और हमारे पास जो फंक्शंस हैं जिनको हमने यूज करना है वो किस तरह से आप यहाँ पे राइट कर सकते हैं। इसी तरह हमारे पास जितने भी रिलेशनल ऑपरेटर्स हैं उसमें भी आप देख सकते हैं कि जो कॉन्स्टेंट्स हैं उससे रिलेटेड हमने उनको राइट अप किया है। सो फॉर एग्जाम्पल दिस इज लेस देन, वी हैव YYL वैल्यू equal to LT and we have to return from here the category of relational operators. So in similar fashion we have written all these six relational operators. उसके बाद हम आ जाते हैं auxiliary functions की sections के अंदर। तो उसमें हमारे वो functions हैं जिनको actual में आप use कर रहे हैं यहाँ पे in the form of actions अपने translation rules के section के अंदर आप उनको use करते हैं। तो इसमें हम दो सेक्शन दो फंक्शन जो है वो हमने यूज किए हैं। इंस्टॉल आईडी का फंक्शन हम यूज कर रहे हैं, इंस्टॉल नंबर का फंक्शन हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। तो उन दोनों के जो इंफॉर्मेशन हम यूज करेंगे फर्दर वो ट्रांसलेशन रूल में इन द फॉर्म ऑफ एक्शन हम यहाँ पे यूज कर पाएंगे। अब इन तीनों सेक्शंस के अंदर डिक्लेरेशंस की बात करें, ट्रांसलेशन रूल्स की बात करें, इनको राइट करने के कुछ रूल्स हैं कि किस तरह से रेगुलर एक्सप्रेशंस राइट की जा सकती हैं, किस तरह से रेगुलर डेफिनेशंस को राइट किया जा सकता है, उसको हमने यहाँ पे थोड़ा सा लेबल किया है। ये आप देख सकते हैं कुछ की पॉइंट्स हैं जो कि हमने यहाँ पे मेंशन किए हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज द डेफिनेशन सेक्शन, दिस इज द डिक्लेरेशन सेक्शन। कुछ की पॉइंट्स हैं हमने यहाँ पे लिखे। फर्स्ट वन, यू कैन सी रेगुलर डेफिनेशंस आर रिटन आउटसाइड द कॉम्बिनेशन ऑफ दिस वन। तो जब भी आपने रेगुलर डेफिनेशंस को अपने इस फर्स्ट सेक्शन में राइट करना है हमेशा उसको इस परसेंट और कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट परसेंट कर्ली ब्रैकेट क्लोज इस कॉम्बिनेशन से आपने आउटसाइड जो है वो उनको राइट अप करना है। फर्दर इन दिस कॉम्बिनेशन मीन ये जो कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पे टॉप पे नजर आ रहा है वी ओनली यूज द वेरिएबल्स एंड कॉन्स्टेंट्स, तो इसको हम यूज करते हैं अपने वेरिएबल या कॉन्स्टेंट्स के डिक्लेरेशन के लिए। इसी तरह सेकेंड की बात करें कि जिस तरह आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डेलिमीटर एज अ रेगुलर डेफिनेशन आप ऑलरेडी उसको यूज कर चुके हैं, जब इसको सेकेंड टाइम आप यहाँ पे यूज कर रहे हैं तो इसके लिए आप जो है वो स्पेशली कर्ली ब्रैकेट्स को यूज करेंगे। सो इफ रेगुलर डेफिनेशन इज ऑलरेडी डिफाइंड एज यू कैन सी हियर कि हमने इसको राइट अप कर दिया है, देन वी कैन राइट दैट डेफिनेशन इज कर्ली ब्रैकेट। तो लाजमी तौर पर हम इसको कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर जो है वो उसको राइट करेंगे। थर्ड पॉइंट आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये रिजर्व कीवर्ड्स को भी हमने यूज किया है, एंगल ब्रैकेट्स को भी हमने यूज किया है
और डबल कोटेशंस के अंदर भी कुछ एंट्रीज हमने राइट की हैं। सो नो नीड टू राइट कीवर्ड्स इन कर्ली ब्रैकेट्स। तो जो कीवर्ड्स आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं ट्रांसलेशन रूल्स के सेक्शन में, उसमें जो हमारे पास रेगुलर एक्सप्रेशंस के पैटर्न आपने यहाँ पे राइट किए हैं, उसमें जब भी आप रिजर्व कीवर्ड्स को यूज करेंगे तो उनको कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर राइट करने की जरूरत नहीं है। Only identifiers are white spaces can be written in curly brackets. तो आप देख सकते हैं white spaces की बात करें, identifier की बात करें, तो उनको आपने यहाँ पे जो है वो curly brackets के अंदर write up किया है। Because these are already defined in declaration section, क्योंकि आप already इनको use कर चुके हैं ऊपर declaration sections के अंदर as regular definition के तौर पे, इसलिए आप जो है वो इनको curly brackets के अंदर write करते हैं। और जो हमारे पास है कीवर्ड्स है वो चूंकि ऑलरेडी वहां पर डिक्लेयर नहीं है, इसलिए आप ओपनली उसको यहाँ पे राइट करें। सिमिलरली पैटर्न इज रिटन इन डबल कोटेशन, तो ये जितने भी पैटर्न्स हैं रिलेटेड टू रिलेशनल ऑपरेटर्स, 6 पैटर्न्स आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं, ये सब जो है वो आपने डबल कोटेशन के अंदर यहाँ पे इनको राइट किया है। सो इन दिस वे यू कैन राइट योर प्रोग्राम लीगली in all of its 3 sections, first one the declaration, second one the translation rules, and third one the auxiliary function. So simple way में आप अपना program जो है वो इस तरह से इसको write up कर सकते हैं। इसमें अगर हम एक example देखें, so here is an example legs file for the flex version of legs. So this is the legs file you can see in front of you, and this is for flex version. So it recognizes strings of numbers, positive integers ke aapke paas in the input ke aap jo bhi input pass karenge is program ko ye usme se strings of numbers ko find karegi and simply prints them out aur phir inko print kar degi. Okay, so you can see कि इसमें भी 3 सेक्शंस के अंदर हमने अपना प्रोग्राम राइट किया है। दिस इज द फर्स्ट सेक्शन, डेफिनेशन सेक्शन है, और उसके बाद आपको यहाँ पे ब्रेक नजर आ रहा है फर्स्ट सेक्शन का, फिर सेकंड सेक्शन को आप यूज कर रहे हैं, दिस इज द ट्रांसलेशन रूल सेक्शन, और इसके अंदर जो कुछ भी आपने राइट किया उसके बाद आप इसको थर्ड सेक्शन से सेपरेट कर रहे हैं। थर्ड सेक्शन जो है वो एक्चुअल में सी कोड सेक्शन है कि आप अपने प्रोग्राम के जो फंक्शंस हैं उनको यहाँ पे राइट करते हैं। अब इसमें आप देख सकते हैं ये परसेंट और कर्ली ब्रैकेट, परसेंट और कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट, ये कॉम्बिनेशन जो है इसके अंदर आपने अपनी हेडर फाइल जो है वो उसको राइट किया है हैश इंक्लूड stdio डॉट। सो सी कोड टू बी कॉपीड वर्बेटम, मीन आपका जो सी कोड है आप उसको रिपीट कर रहे हैं, उसमें जो सेम वर्ड्स है उनको रेपिटेडली आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। इसी तरह फर्दर आपने यहाँ पे कमेंट भी देख रहे हैं, दिस टेल्स फ्लेक्स टू रीड ओनली वन इनपुट फाइल, कि आप इसकी मदद से एक इनपुट फाइल जो है वो गेट कर सकते हैं, वो हमने यहाँ पे लिख दिया है। दिस इज परसेंट ऑप्शन नो वाई वाई रैप, सो अकॉर्डिंग टू दिस दिस इज द वेरिएबल by which you are telling that the flex to read only one input file. इसी तरह rule section की बात करें तो rule section में एक rule हम यहाँ पे लिख रहे हैं in the form of regular expression and correspondingly we are writing the action. So 0 to 9 is a range and plus representing this is a regular expression. So it means any digit one or more time can be written, can be picked from this regular expression, and correspondingly the action that will be performed is just to print this message saw an integer percent s in the form of format specifier. Jo C ka basic syntax hai किसी भी value को print करने के लिए वो कुछ इस तरह से है कि double quotation में आप string message देते हैं और उसके साथ अगर वेरिएबल की वैल्यू प्रिंट करनी हो तो वहां पे आप जो है वो फॉर्मेट स्पेसिफायर मेंशन करते हैं।
So you can see here, this is yytext. This is in the form of variable, and it can have the value that you will basically pick from here. So जो भी combination आप यहाँ से देख रहे हैं, आप उसको यहाँ पे write करेंगे. So जब भी ये regular expression का pattern match करेगा आपकी input में, तो उसके correspondingly जो information है, उसका result जो है, वो आपको इस yytext variable के अंदर मिलेगा. हम next slide में इसके ऊपर भी बात करते हैं कि ये yytext function जो है, variable जो है, ये क्या function perform करता है. So simply मैंने बताया कि जो regular expression का pattern आपको यहाँ पे मिलेगा, उसके correspondingly value जो है, वो इस yytext variable के अंदर आएगी. So this is yytext. It's a string containing the matched text. कौन सी string match हो रही है? जो match text कर रही है आपके regular expression के. Okay. So ignore any other character. This is the third section and you are writing here the main. आप कोई भी function हमने बात की थी यहाँ पे write कर सकते हैं. So we are writing here the main function. So this is yylex. ये एक फंक्शन है जिसको आप कॉल करते हैं, और जब इस फंक्शन को कॉल करेंगे तो आप इस सेक्शन को एग्जीक्यूट करेंगे एक्चुअल में, और इसके करस्पॉन्डिंगली yylex के करस्पॉन्डिंगली yytext के अंदर जो वैल्यू है वो आप यूज करेंगे. सो सिंपली थ्री सेक्शंस के साथ आपने ये प्रोग्राम को राइट किया है, और इसमें अगर हम इनपुट कुछ देंगे तो उसके करस्पॉन्डिंग हमें जो है वो आउटपुट मिलेगी. So if this is the file, if this input is given to flags, it will be converted into a C file. ये बात हम पहले कर चुके हैं कि आप .l की extension के साथ lex file जो बनाते हैं वो आप provide करते हैं, या उससे आपको जो output मिलती है वो lex.py.c की file मिलती है, और जो के further आपको फिर प्रोवाइड करनी पड़ती है लेग्स कंपाइलर को, जो फर्दर आपको ए डॉट आउट की फॉर्म के अंदर जो है वो फाइल प्रोवाइड करता है, जो कि लेक्सिकल एनालाइजर का सेक्शन या इन द फॉर्म ऑफ ऑटोमेटिक फाइल लेक्सिकल एनालाइजर रोल प्ले करता है. सो दिस कैन बी कंपाइल्ड इनटू एन एग्जीक्यूटेबल व्हिच मैचेस एंड आउटपुट्स स्ट्रिंग्स ऑफ इंटीजर्स. सो लेट्स से दिस इज द इनपुट ABC 1, 2, 3 and so on. ये आपकी इनपुट है, और जब आप इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो इसका जो रिजल्ट आपको मिलेगा वो क्या मिलेगा? सा एन इंटीजर 1, 2, 3. कि इस फाइल के अंदर आपको जब भी कोई पॉजिटिव इंटीजर मिलेगा, तो आप देख सकते हैं दिस इज 1, 2, 3, दिस इज अ पॉजिटिव इंटीजर. सो यू विल प्रिंट फ्रॉम हेयर सा एन इंटीजर 1, 2, 3. आफ्टर दैट यू विल हैव वैल्यू 2. सो सा एन इंटीजर 2, और उसके बाद 6 वैल्यू आपको मिलेगी. सो सा एन इंटीजर एज द वैल्यू ऑफ 6. तो इस तरह से इसमें हमारे पास जो तीन सेक्शंस के साथ हमने लेग्स फाइल बनाई है वो एज अ इनपुट काम करेगी फर्स्ट ऑफ ऑल, और इससे फिर सी फाइल एक्सटेंशन हमें एक फाइल मिलेगी lex.yy.c, जो कि सी कंपाइलर को आप प्रोवाइड करेंगे, और उससे लेक्सिकल एनालाइजर बनेगा, और फिर वो स्ट्रीम ऑफ कैरेक्टर्स आपको प्रोवाइड करेगा, और उसके करस्पॉन्डिंग एक्शंस हम यहाँ पे जो देख रहे हैं कि हम एक इनपुट दे रहे हैं और उसके करस्पॉन्डिंग हमें उसमें से पॉजिटिव इंटीजर्स जो हैं वो रिटर्न होके मिल रहे हैं. अब इसमें कुछ फंक्शंस को जिस तरह हमने यूज किया है हम उसके ऊपर बात करेंगे. उसमें आप देख सकते हैं कि जिस तरह हमने अभी यूज कर रहे थे yylex की बात की है, yytext की हमने बात की है. सो these variables are automatically declared by legs in legs.yy.c. कि जैसे हम अभी बात कर रहे थे कि legs.yy.c, कि जब भी आप अपने इस प्रोग्राम को एज अ इनपुट फाइल आप प्रोवाइड करेंगे तो legs को, तो वो उस आपको इन द फॉर्म ऑफ आउटपुट legs.yy.c फाइल जो है वो आपको प्रोवाइड कर देगा. तो उसके अकॉर्डिंग सो दीज वेरिएबल्स आर ऑटोमेटिकली डिक्लेयर्ड बाय लेग्स इन legs.yy.c. सो दिस इज फर्स्ट वन yylex. दिस इज अ फंक्शन. yylex इज अ फंक्शन टू रिटर्न टाइप इंट, और इसमें से हमेशा जो वैल्यू आपको रिटर्न होके मिलेगी वो इंटीजर होगी. सो व्हाट इज द बेसिक रोल ऑफ दिस वन? लेग्स ऑटोमेटिकली डिफाइन yytext
in legs.yyc but does not call it. So by default जो है हमारे पास ये जो हम कह रहे हैं yy legs जो है legs automatically इसको define तो करता है लेकिन इसको call नहीं करता. So programmer must call yy legs in the auxiliary function. So third section में से हम इसको call करेंगे of the legs program. Legs generate code for the definition of yy legs according to the rules specified in the rule section. तो अगर हम इस yy legs की बात करें तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम auxiliary function का जो section है उसके अंदर इसको write करते हैं और वहां से इसको call कर रहे हैं और जिसके corresponding फिर हम जो है वो yy text को execute कर रहे हैं और उसकी value populate कर रहे हैं. So this is yy text and this is the character return type. So yy text is of type character and it contain pointer type and it contain the lexeme currently found. Ke jo aapko lexeme milega according to regular expression pattern ye usme se aapko jo value hai wo provide karegi. So a lexeme is a sequence of characters in the input stream that match some pattern in the rule section. Ye jis tarah humne bhi baat ki thi ke yahan pe aapke paas jo hai ke जो भी रेगुलर एक्सप्रेशन का पैटर्न आपको रिकॉग्नाइज होगा उसके अकॉर्डिंग फिर हमारे पास वैल्यू जो है वो वाई वाई टेक्स्ट के अंदर यूज होगी. तो जिस तरह हमारे पास इनपुट में 1 2 3 आपको मिला तो वो इस जो पैटर्न के अकॉर्डिंग मैच होगा उसके अकॉर्डिंग इसको वैल्यू जो 1 2 3 मिलेगी वो वाई वाई टेक्स्ट के अंदर कॉपी होगी जिसको हम बाद में प्रिंट करेंगे. ओके so yy length. So yy length is a variable of the type int and it store the length of the lexeme pointed out by the yy text. So jo aapka yahan pe yy text jo hai wo value aapko provide karega uski jo length hai uski information hamare paas yy length ke andar store hogi. इसी तरह कुछ और वेरिएबल्स फंक्शंस भी है हमारे पास. yyl value की बात करें इसको हमने अपने प्रोग्राम में यूज किया था. सो इट रिप्रेजेंटिंग इट्स बेसिक फंक्शन टू हैव अ वैल्यू एसोसिएटेड विद टोकन के जो टोकन आपका वैल्यू प्रोवाइड करेगा उसकी इंफॉर्मेशन इसके अंदर होगी और हमने अपने प्रोग्राम के अंदर इसको एज अ ग्लोबल वेरिएबल यूज किया था वैल्यू को स्टोर करने के लिए. सिमिलर लाइक दैट yy wrap. सो दिस फंक्शन yy wrap is called when the scanner encounters the end of the file. ke jo bhi aapki input stream hai input file aap read kar rahe hain uski termination jab ho jati hai uska end ho jata hai to isko hum use karte hain. This function is used when the scanner encounters the end of file jab aapki file close hoti hai. So agar hame ye function zero return karta hai to iska matlab hai कि हमारे पास जो फाइल है वो अभी स्टिल उसमें कैरेक्टर्स पड़े हैं लेकिन अगर ये रिटर्न वन करेगा तो इसका मतलब है कि हमारे पास के फाइल जो है वो एंड हो चुकी है और एंड कैरेक्टर हम उसका रीड कर चुके हैं. सो फाइल वाई वाई आउट फाइल वाई वाई इन दीज आर पॉइंटर टाइप. सो दिस रिप्रेजेंटिंग आउटपुट फाइल एंड दिस रिप्रेजेंटिंग द इनपुट फाइल. A2I function है. This function is used to convert the string के 16 जिस तरह आपको यहाँ पे नजर आ रहा है of type character है to the integer 16. कि अगर ये 16 जो है ये string format के अंदर आपको मिल रहा है तो A2I function जो है वो इसको जो है वो convert करता है integer format के अंदर of the type int and then prints the result on the screen और फिर screen पे इसका result print करता है. So this is the end of today's lecture and basically हम इसको sum up अगर करें तो हमने legs के ऊपर बात की है कि lexical analyzer generator जो है वो एक tool है जो हमें एक पूरा process है जिसके through हम regular expressions को convert करते हैं NFA के अंदर और further NFA हम convert करते हैं DFA के अंदर. अब legs tool जो है वो एक हमारे पास ऑटोमेटिकली आपको लेक्सिकल एनालाइजर प्रोवाइड करता है लेक्सिकल एनालाइजर बना के देता है कि जिसकी हेल्प से फिर आप किसी भी हाई लेवल लैंग्वेज के अंदर लिखे गए कोड को उस लेक्सिकल एनालाइजर को प्रोवाइड करते हैं
और वो लेक्सिकल एनालाइजर फर्दर आपका जो है वो फर्दर आपको जो है वो टोकन्स प्रोवाइड करके देता है। फिर हमने बात की थी कि फ्लेक्स क्या है। हमने कहा कि फ्लेक्स जो है वो लेक्स का क्लोन है, और इसी तरह हमारे पास जो है येक की हमने बात की कि येट अनदर कंपाइलर। कंपाइलर जो है ये एज अ पार्सर जनरेटर काम करता है। तो लेक्स फर्स्ट फेज ऑफ कंपाइलेशन के लिए मीन लेक्सिकल एनालिसिस फेज के अंदर रोल प्ले करता है, और जो येक है येट अनदर कंपाइलर कंपाइलर ये रोल प्ले करता है सेकंड फेज मीन पार्सिंग के लिए। उसके बाद हमने डिस्कशंस की कि क्या बेसिक स्ट्रक्चर है राइट करने का किसी भी लेक्स प्रोग्राम को। तो उसमें हमने देखा कि इसके लिए थ्री सेक्शंस होंगे प्रोग्राम को लिखने के। फर्स्ट वन डिक्लेरेशन होगा, सेकंड वन ट्रांसलेशन रूल्स होंगे, और थर्ड वन हमारे पास ऑक्सिलरी फंक्शंस होंगे। और फिर उससे रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन जो है उसको हमने देखा कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं डिक्लेरेशन के अंदर। आप रेगुलर डेफिनेशंस को कैसे लिख सकते हैं, वेरिएबल कॉन्स्टेंट्स को कैसे राइट किया जा सकता है, फिर ट्रांसलेशन रूल्स के अंदर जो रेगुलर एक्सप्रेशंस हैं वो कैसे रेगुलर डेफिनेशंस को यूज करते हैं, और उनके करस्पॉन्डिंग जो इंफॉर्मेशन है वो क्या है। मीन ट्रांसलेशन रूल्स के अंदर पैटर्न और हर पैटर्न के अगेंस्ट जो एक्शन है वो कैसे आप राइट करते हैं। फिर एक्शंस के अंदर जो फंक्शंस हम यूज करते हैं वो एक्चुअल में उसकी इंफॉर्मेशन जो है वो थर्ड सेक्शन के अंदर यानी कि ऑक्सिलरी फंक्शन के अंदर जो है वो एग्जिस्ट करती है, और वहां पे हम उसको देखते हैं। उसके बाद हमने बात की, एक एग्जांपल ली, और उस एग्जांपल की मदद से हमने देखा कि किस तरह से एक लेग्स डॉट वाई वाई डॉट सी की फाइल जो है वो हमें एज अ इन द फॉर्म ऑफ सी फॉर्मेट फाइल मिलती है फ्रॉम आवर इनपुट फाइल, और उसको प्रोसेस करने के बाद हम किस तरह से अपने प्रोग्राम की आउटपुट लेते हैं। फिर अभी कुछ हमने वेरिएबल्स के ऊपर बात की है कि किस तरह से कुछ वेरिएबल्स हमारे पास रोल प्ले करते हैं लेक्स प्रोग्राम के साथ, और कुछ फंक्शंस जो हैं वो किस तरह से किस मीनिंग के साथ जो है वो हमारे प्रोग्राम के साथ जो है वो इंटरेक्ट करते हैं। तो इसके साथ ही हमारा जो आज का ये इंफॉर्मेटिव सेक्शन था वो एंड हो गया है। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ दोबारा मिलेंगे। तो तब तक के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज़।